And welcome to the Exams Made Simple. Today we are going to discuss the current affairs for 16th of April 2019 and discussion shuru kare. Isse pehle hum log questions dekh lete hain, inke answer aap log kariyega comment section mein. So first question is, Bajanti government is compared to the Cholas for rural democracy, administrative system, land revenue collection system ya fir display of wealth. Second question is, to visit Tuticorin, Mangalore and Paradip, one does not require to go to Tamil Nadu, Kerala, Karnataka or Odisha. Last question for the day is, the Prakrit text Gatha Sapt Sati is attributed to the Satvahana king, Vasishti Putra Pulamavi, Hala, Gautami Putra Satkarni ya fir Amarau. Theek hai, to ye questions the aaj ke liye aur PDF for the month of March as well as for the month of November and December has been uploaded in our website. So those of you who are interested in buying those PDFs can take it from the link mentioned in the comment section below. And thank you so much for showering your love on us for the PDF. Aur aap logon mein se jisne bhi PDF li hai, wo please comment karke bataye ki aapko PDF kaisi lagi aur kya improvement aap log chahte hain ya aur kaun se sections hain jo usme include kiye ja sakte hain. To ye ho gaya आज के पीडीएफ के बारे में. अब हम लोग डिस्कशन शुरू करते हैं. तो जो सबसे पहली न्यूज़ थी वो थी इलेक्शन कमीशन एंड मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट से रिलेटेड. ठीक है, तो इलेक्शन कमीशन कर्व्स कैंपेनिंग बाय योगी, मायावती, मनेका एंड आजम खान. ठीक है, तो इलेक्शन कमीशन ने किया क्या है. इलेक्शन कमीशन हैज़ इम्पोज्ड अ रेस्ट्रिक्शन ऑन द कैंपेनिंग ऑफ फोर सीनियर पॉलिटिशियंस फॉर वायलेटिंग द मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट इन उत्तर प्रदेश. तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के वायलेशन के कारण इन चारों के चारों जो सीनियर पॉलिटिशियंस हैं उनकी कैंपेनिंग के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने रोक लगा दी है. एंड यहां पे एज सच दिस बैन इज नॉट इम्पॉर्टेंट, बट मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट इज इम्पॉर्टेंट फॉर अस. सो वी विल सी व्हाट इज मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. तो देख लेते हैं हम लोग मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है. सो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आर गाइडलाइंस इशूड बाई द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया for conduct of political parties and candidates during elections with respect to speeches, polling day, polling booths, election manifestos, processions and general conduct. तो इसके नाम से ही समझ आता है कि क्योंकि इसका नाम model code of conduct है तो आपको कैसे behave करना है at the time of election उसको लेकर के ये code है. ठीक है, model code of conduct. इसका aim क्या है. It aims to ensure free and fair elections. ठीक है, aim model code of conduct का aim है to ensure free and fair elections. ये कब force में आता है. The model code of conduct come into force immediately on announcement of the election schedule by the election commission. जैसे ही election commission of India election का schedule announce करता है वैसे ही model code of conduct force में आ जाता है. And the code remains in force till the end of the electoral process. तो जब तक election का result नहीं announce हो जाता तब तक model code of conduct force में रहता है. तो ये जरूर ध्यान रखिएगा model code of conduct कैसे कब फोर्स में आता है. जैसे ही इलेक्शन कमीशन पोल्स की डेट अनाउंस करता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट कम्स इनटू फोर्स. ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा. इसके बाद हम लोग इसका एवोल्यूशन देख लेते हैं कि कब आता है. द कमीशन इशूड द कोड फॉर द फर्स्ट टाइम इन 1971 फिफ्थ जनरल इलेक्शन एंड रिवाइज्ड इट फ्रॉम टाइम टू टाइम. ठीक है, और इसके बाद इसमें एक और चीज मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में ध्यान रखिएगा कि द मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट इज नॉट एनफोर्सिएबल बाय लॉ. तो इट इज नॉट एनफोर्सिएबल बाय लॉ और इट इज नॉट लीगली बाइंडिंग. ये प्रोविजन ध्यान रखिएगा. However, certain provisions of the model code of conduct may be enforced through invoking corresponding provisions in other codes such as Indian Penal Code, Code of Criminal Procedure and Representation of People Act. तो अगर आप model code of conduct को violate करते हैं तो Indian Penal Code 1860 या फिर Code of Criminal Procedure 1973 and Representation of People Act 1951 में जो punishment है वो आपको दी जा सकती है. लेकिन as such model code of conduct is not legally binding. And ये legally binding क्यों नहीं है उसका reason है. उसका रीजन ये है कि इलेक्शन द एंटायर प्रोसेस ऑफ इलेक्शन इज कंप्लीटेड विद इन 45 डेज. ठीक है, और अगर ज्यूशरी में कोई भी केस जाएगा सो वी ऑल नो द कंडीशन ऑफ इंडियन ज्यूशरी दैट बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा डिले हो जाता है. तो वो पूरे के पूरे इलेक्शन प्रोसेस को डिले कर सकता है. इस कारण से मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट इज नॉट लीगली बाइंडिंग. तो ये ध्यान रखिएगा. इसके बाद हम लोग देख लेते हैं मेन पॉइंट्स क्या हैं कोड के. सो फर्स्ट मेन पॉइंट इज दैट गवर्नमेंट बॉडीज आर नॉट टू पार्टिसिपेट इन एनी न्यू रिक्रूटमेंट प्रोसेस. इस दौरान जो है वो कोई भी नई भर्ती नहीं निकाली जाएगी या न्यू अनाउंसमेंट विल नॉट बी मेड. सो बेसिकली इट इज अ मेजर सो दैट वोटर्स आर नॉट इन्फ्लुएंस्ड बाय द रूलिंग पार्टी एंड इट इज अ मेजर टू इंश्योर दैट ऑल द प्लेयर्स इन द इलेक्टोरल एरेना आर प्रोवाइडेड अ लेवल प्लेइंग फील्ड. ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में. और आज के पेपर में मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट एक बार नहीं दो तीन बार आएगा. ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है.
set of guidelines which are issued by the Election Commission for the conduct of politicians and political parties during the election. और ये legally binding है या नहीं, तो ध्यान रखिएगा, Model Code of Conduct is not legally binding. अब हम ये न्यूज़ हो गई मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट एंड इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड. यहाँ पे इंडिया का जो आईसीसी वर्ल्ड कप के लिए स्क्वाड है वो अनाउंस कर दिया गया है. जो लोग वनडे टाइप एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो ध्यान रखेंगे कि 2019 का जो वर्ल्ड कप है वो इंग्लैंड एंड वेल्स में होगा फ्रॉम मे 30. ठीक है, ये टीम अगर आपको क्रिकेट में इंटरेस्ट है तो आप लोग देख सकते हैं. जो दूसरी न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है सुप्रीम कोर्ट एक्ट आफ्टर पोल पैनल्स काउंसिल सेज इट इज़ पावरलेस. तो यहाँ पे हुआ क्या है कि सुप्रीम कोर्ट में जो इलेक्शन कमीशन के लॉयर हैं, ही हैज सेड दैट इलेक्शन कमीशन इज लार्जली पावरलेस एंड टूथलेस टू एक्ट अगेंस्ट रिलीजियस एंड हेट स्पीचेस बाय कैंडिडेट्स ड्यूरिंग द ऑन गोइंग कैंपेन फॉर द लोकसभा इलेक्शन. और इसके कारण से जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रंजन गोगोई वो बहुत ज़्यादा कल गुस्से में थे एंड ही हैज सेड दैट रिप्लाई टू अस विद इन 24 आवर्स दैट हाउ द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इज पावरलेस ऑन एक्टिंग ऑन दोज हेट स्पीचेस. ठीक है, हम लोग यहाँ पे मेन्स के लिए आप लोग एक क्वेश्चन ध्यान रखिएगा जरूर से कि डू यू एग्री विद दिस व्यू डैट द इलेक्शन कमीशन इज लार्जली या पावरलेस एंड टूथलेस टाइगर. और जब भी इसका आंसर लिखें तो ध्यान रखिएगा कि इलेक्शन कमीशन हैज इंश्योर्ड फ्री एंड फेयर इलेक्शन सिंस 1947. तो ऐसा नहीं है कि भावनाओं में बह करके कि हाँ इलेक्शन कमीशन के पास कोई पावर ही नहीं है, वो पूरी तरह से पावरलेस है. इट इज़ अबाउट वेदर यू आर विलिंग टू एक्सरसाइज योर पावर और नॉट. तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप लोग ऐसे भी हाईलाइट करिएगा आंसर में जिससे ये पता चले कि इलेक्शन कमीशन इज पावरफुल एज वेल एज इन सर्टेन सिचुएशंस इट इज पावरलेस. ठीक, तो ये क्वेश्चन जरूर ध्यान रखिएगा कि वेदर इलेक्शन कमीशन इज अ पावरलेस और एन टूथलेस टाइगर. और कमेंट सेक्शन में भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि डू यू एग्री विद दिस व्यू और नॉट. इसके बाद आ जाते हैं इसी पेज पे एक और इंपॉर्टेंट न्यूज है. मॉनसून लाइकली टू बी नॉर्मल दिस ईयर सेज इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट. तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने बोला है कि दिस ईयर मॉनसून इज एक्सपेक्टेड टू बी नॉर्मल. एंड नॉर्मल मॉनसून किसको बोला जाता है? मॉनसून रेनफॉल, इफ द मॉनसून रेनफॉल इज अबाउट 96% ऑफ द लॉन्ग पीरियड एवरेज और 89 सेंटीमीटर विच इज अ 50-year एवरेज ऑफ इंडियाज मॉनसून रेन्स. अगर 96% जो लॉन्ग टर्म एवरेज है उसका फुलफिल होता है सो इट इज रेफर्ड टू एज नॉर्मल मॉनसून. जो इंडिया की एक और प्राइवेट मेट्रोलॉजिकल एजेंसी है स्काईमेट, इट हैज़ प्रेडिक्टेड दैट देयर विल बी बिलो नॉर्मल रेन इन जून टू सेप्टेम्बर पीरियड. ठीक है, तो इंडिया की जो ऑफिशियल मेट्रोलॉजिकल एजेंसी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, उन्होंने कहा है कि जो मॉनसून है वो नॉर्मल होगी. जो प्राइवेट एजेंसी है उसने कहा है कि देयर विल बी बिलो नॉर्मल मानसून. व्हाई इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट इज सेइंग दैट देयर विल बी नॉर्मल मॉनसून? सो IMD's प्रोजेक्शन इज बेस्ड ऑन ग्लोबल क्लाइमेट मॉडल्स विच आर प्रोजेक्टिंग अ वीकनिंग एल नीनो. ठीक है, तो जो एल नीनो फेनोमिना है जो कि इंडियन मॉनसून को इम्पैक्ट करता है वो वीकेंड हो रहा है. ठीक है, एल नीनो क्या होता है उसको देख लेते हैं. यहाँ पे लिखा हुआ है द एल नीनो इज साइक्लिंग वार्मिंग ऑफ द सेंट्रल एंड ईस्टर्न पैसिफिक रीजन. ठीक है, द एल नीनो जो सिंपल टर्म्स में अगर समझना हो तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि द एल नीनो इज अ साइक्लिक वार्मिंग ऑफ द सेंट्रल एंड ईस्टर्न पैसिफिक रीजन विच एफेक्ट्स द इंडियन मॉनसून एज वेल एज इट एफेक्ट्स द वेदर एंड क्लाइमेट ऑफ सेवरल अदर कंट्रीज ऑल्सो. ठीक है, स्ट्रॉन्ग एल नीनो कब बोला जाता है? तो अ टेम्परेचर राइज ग्रेटर देन 1 degree Celsius फॉर 3 months एट अ ट्रॉट इज कंसिडर्ड स्ट्रॉन्ग एल नीनो एंड इट थ्रेटन्स द मॉनसून. एंड अगर 1 degree Celsius से कम है इफ देन इट इज रेफर टू एज वीक एल नीनो. सो दिस टाइम द एल नीनो इज 0.9 degree Celsius. ठीक है, तो सो इट इज बीइंग कंसीडर्ड एज अ वीक एल नीनो एंड इट इज बेस्ड ऑन दीज प्रोजेक्शंस दैट इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट इज सेइंग दैट देयर विल बी नॉर्मल मॉनसून इन ड्यूरिंग जून टू सेप्टेम्बर. थोड़ा सा हम लोग इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में देख लेते हैं कि ये कब बना था. इट वॉज एस्टेब्लिश्ड इन 1875 एंड इसकी जो मिनिस्ट्री है वो है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस. तो ध्यान रखिएगा इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस. तो ये था इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट एल नीनो और मॉनसून के बारे में. ठीक है, एंड मॉनसून इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस एज वी ऑल नो बिकॉज मॉनसून इज द मेन हिस्ट्री ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर एंड इंडियन एग्रीकल्चर इज द मेन हिस्ट्री ऑफ रूरल इकोनॉमी. ठीक है, तो मॉनसून का इंपॉर्टेंस आप लोग ध्यान रखेंगे. अब आगे बढ़ते हैं, आ जाइए, अब हम लोग आ जाते हैं पेज नंबर 2 पे. यहाँ पे पॉलिटिकल न्यूज़ को हम लोग हमेशा की तरह स्किप करते हुए चलेंगे. एंड ठीक है, इस पेज पे पॉलिटिकल न्यूज़ थी. यहाँ पे एक न्यूज़ हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, वो है टाइगर रिजर्व स्टेटस
फॉर नांदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। तो सबसे पहले तो ध्यान रखिएगा नांदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इज लोकेटेड इन उत्तराखंड, ये जरूर ध्यान रखिएगा नांदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इज लोकेटेड इन उत्तराखंड एंड देर इज अ डिमांड दैट नांदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी शुड बी ब्रॉट अंडर टाइगर रिजर्व, ठीक है। तो इसको लेकर के ध्यान रखिएगा एंड क्यों ऐसे डिमांड की जा रही है, द नंबर ऑफ टाइगर्स एट द सेंचुरी व्हेन इट केम इनटू बीइंग इन 2012 वाज 9 एंड नाउ द नंबर ऑफ टाइगर्स हैज रोज टू 27, ठीक है। तो जो टाइगर की डेंसिटी है, टाइगर की पॉपुलेशन है, वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, इसलिए डिमांड की जा रही है कि नांदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी शुड बी कंसिडर्ड फॉर ग्रांटिंग ऑफ द स्टेटस ऑफ टाइगर रिजर्व। यहाँ पे जो नांदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से जो रिवर पास होती है वो है नांदौर रिवर, का नाम जरूर ध्यान रखिएगा नांदौर रिवर है। एंड अगर टाइगर रिजर्व का स्टेटस मिल जाता है तो इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, सो दिस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी विल गेट द फंड फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट एज वेल एज द एक्सपर्टीज ऑफ नेशनल लेवल जूलॉजिकल साइंटिस्ट टू कंजर्व द ग्रोइंग पॉपुलेशन ऑफ टाइगर्स, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे कि इसका फायदा ही होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट से फंड मिलेगा एज वेल एज इट विल गेट द एक्सपर्टीज ऑफ सेंट्रल लेवल साइंटिस्ट ऑल्सो। यहाँ पे दो इंस्टीट्यूशंस मेंशनड है, पहला है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, दूसरा है वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के बारे में सिर्फ इतना ध्यान रखिएगा इट इज लोकेटेड इन देहरादून उत्तराखंड, और नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के बारे में थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि ये कब बना था। तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी वॉज एस्टेब्लिश्ड इन दिसंबर 2005 फॉलोइंग अ रिकमेंडेशन ऑफ द टाइगर टास्क फोर्स, और इसके लिए जो एक्ट अमेंड किया गया था दैट एक्ट वॉज वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972, ठीक है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 वॉज अमेंडेड टू प्रोवाइड फॉर द नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इंप्लीमेंटेशन ऑफ द प्रोजेक्ट टाइगर प्लान टू प्रोटेक्ट एंडेंजर्ड टाइगर्स, ठीक है। इसकी चेयरमैन कौन होता है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का, तो ध्यान रखिएगा मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज इज द चेयरमैन ऑफ नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। इसके फंक्शंस क्या है, इट अप्रूव्स द स्टेट गवर्नमेंट प्लान्स फॉर टाइगर कंजर्वेशन, दूसरा फंक्शन है इट लेज डाउन स्टैंडर्ड्स एंड मेजर्स फॉर टाइगर कंजर्वेशन, तीसरा फंक्शन है इट ऑल्सो प्रिपेयर्स रिपोर्ट टू बी लेड डाउन इन फ्रंट ऑफ पार्लियामेंट। तो इसके तीनों फंक्शंस ध्यान रखिएगा, अप्रूव द स्टेट गवर्नमेंट प्लान्स फॉर टाइगर कंजर्वेशन, इट लेज डाउन स्टैंडर्ड एंड मेजर्स फॉर टाइगर कंजर्वेशन, इट ऑल्सो प्रिपेयर्स रिपोर्ट्स टू बी लेड डाउन इन फ्रंट ऑफ पार्लियामेंट। यहाँ पे एक टर्म आया था प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट टाइगर वॉज लॉन्च इन द ईयर 1973 फॉर कंजर्वेशन ऑफ टाइगर्स एंड NTCA नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की जो मिनिस्ट्री है वो है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज। एंड नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी एक और काम करती है, इट कंडक्ट्स टाइगर सेंसस एवरी फोर ईयर। तो इंडिया में टाइगर सेंसस कितने सालों के अंतराल में होता है, एट द डिफरेंस ऑफ फोर ईयर्स, ठीक है। एंड इसको कौन करवाता है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी कंडक्ट्स टाइगर सेंसस एवरी फोर ईयर। तो ये हो गया नांदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, एंड इट इज बींग आस्क्ड टू बी ग्रांटेड अ टाइगर रिजर्व स्टेटस, एंड नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के बारे में भी यहाँ हमने देख लिया है। अब आगे बढ़ जाते हैं हम लोग पेज नंबर 3 पे, पॉलिटिकल न्यूज स्किप करते चलना है। अब यहाँ पे जो न्यूज है वो है निर्भय मिसाइल से रिलेटेड, ठीक है। तो इंडिया ऑन मंडे सक्सेसफुली टेस्ट फायर्ड इट्स फर्स्ट इंडिजीनियसली डिजाइंड एंड डेवलप्ड लॉन्ग रेंज सबसोनिक क्रूज मिसाइल निर्भय, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे निर्भय मिसाइल के बारे में देख लेते हैं, इसके क्या क्या फीचर्स हैं और ये है क्या, इट इज़ अ लॉन्ग रेंज मिसाइल, तो सबसे पहले तो यही ध्यान रखिएगा। दूसरा पॉइंट ध्यान रखिएगा, इट इज़ अ सर्फेस टू सर्फेस मिसाइल। तीसरा पॉइंट, इट टेक्स ऑफ वर्टिकली लाइक अ मिसाइल एंड क्रूज हॉरिजेंटली लाइक एन एयरक्राफ्ट। ये भी ध्यान रखिएगा आप लोग कि ऐसे पॉइंट बाई पॉइंट आ सकते हैं यूपीएससी में कि विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू अबाउट निर्भय मिसाइल। तो ध्यान रखिएगा इट इज अ लॉन्ग रेंज मिसाइल। सेकंड पॉइंट, इट इज अ सर्फेस टू सर्फेस मिसाइल। इट टेक्स ऑफ वर्टिकली लाइक अ मिसाइल एंड क्रूज हॉरिजेंटली लाइक एन एयरक्राफ्ट। इट इज अ सबसोनिक क्रूज मिसाइल। डेवलप किसने किया है, इट इज डेवलप्ड बाई DRDO, डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इट कैन कैरी कन्वेंशनल एज वेल एज न्यूक्लियर वॉरहेड, तो दोनों तरह के जो वेपन्स हैं उसको वो कैरी कर सकता है। एंड इट कैन ऑपरेट इन ऑल टाइप ऑफ वेदर्स। इसकी जो रेंज है दैट इज 1000 किलोमीटर, ठीक है। तो ये जरूर ध्यान रखिएगा आप लोग निर्भय मिसाइल के बारे में कि इट कैन कैरी कन्वेंशनल एज वेल एज न्यूक्लियर वॉरहेड, इट कैन ऑपरेट इन ऑल टाइप ऑफ वेदर्स, रेंज 1000 किलोमीटर, इट टेक्स ऑफ वर्टिकली लाइक अ मिसाइल एंड क्रूज हॉरिजेंटली लाइक एन एयरक्राफ्ट, सबसोनिक क्रूज मिसाइल है, सर्फेस टू सर्फेस मिसाइल है एंड लॉन्ग रेंज मिसाइल है निर्भय। अब आ जाते हैं यहाँ पे एक दिया हुआ है असम राइफल्स के बारे में, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी टू डिसाइड ऑन ड्यूअल कंट्रोल ओवर असम राइफल्स। तो असम राइफल के जो रिटायर्ड पर्सनल हैं दे हैव अप्रोच द दिल्ली हाई कोर्ट दैट असम राइफल्स शुड हैव अ सिंगल कंट्रोल, आइदर प्लेस इट अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स
और प्लेस इट अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। इस कारण से दिक्कत क्या हो रही थी कि जब पेंशन जाते थे असम राइफल्स के लोग तो उनको अलग अलग मिनिस्ट्री को अप्रोच करना पड़ता था, तो उसके कारण दिक्कत हो रही थी। ठीक है, तो इसको लेके केस चल रहा है एंड यूनियन होम मिनिस्ट्री ने कहा है कि वट एवर डिसीजन विल बी टेकन बाई कैबिनेट कमिटी ऑन सिक्योरिटी वी विल अबाइड बाई इट। ठीक है, तो ये इसकी न्यूज़ थी। अब हम लोग यहाँ पे दो चीज़ों के बारे में देख लेते हैं, असम राइफल्स के बारे में एंड कैबिनेट कमिटी ऑन सिक्योरिटी। तो सबसे पहले कैबिनेट कमिटी ऑन सिक्योरिटी के बारे में देख लेते हैं। द कैबिनेट कमिटी ऑन सिक्योरिटी इज चेयर्ड बाय द प्राइम मिनिस्टर। तो इसको चेयर कौन करता है? प्राइम मिनिस्टर। एंड इट कंप्राइजेज ऑफ मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, होम मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर एंड डिफेंस मिनिस्टर। तो ये जो चारों पावरफुल मिनिस्ट्रीज मानी जाती हैं सेंट्रल लेवल पे, उन चारों के मिनिस्टर्स होते हैं कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी में, एंड इसके जो चेयरमैन होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी इज चेयर्ड बाय प्राइम मिनिस्टर एंड कंप्राइजेज ऑफ द मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, होम मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर एंड डिफेंस मिनिस्टर। असम राइफल्स के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। असम राइफल्स है क्या? असम राइफल्स इज द ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स इन इंडिया। इट वॉज फाउंडेड इन 1835। तो कब बनी थी असम राइफल्स? 1835 में। सबसे ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स है। इसका हेडक्वार्टर जरूर ध्यान रखिएगा आप लोग, क्योंकि ये गलत कर सकते हैं लोग। असम राइफल्स है तो हो सकता है असम का कोई लगा दे। ठीक है, तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो शिलोंग है एंड इट गार्ड्स इंडो म्यांमार बॉर्डर। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा असम राइफल्स के बारे में। तो यहाँ पे हमने असम राइफल्स के बारे में देखा एंड कैबिनेट कमिटी ऑन सिक्योरिटी के बारे में देखा। फिर बाकी की पॉलिटिकल न्यूज़ है। अब यहाँ पे एक न्यूज़ है जो इम्पोर्टेंट है, स्टेट सिक्योरिटी एजेंसीज एंक्शियस ओवर सक्सेसफुल यूज़ ऑफ RCIED। ठीक है, तो यहाँ पे जो नक्सली हैं अभी उन्होंने दे हैव क्रिएटेड अ न्यू चैलेंज फॉर द सिक्योरिटी एजेंसीज बिकॉज दे हैव स्टार्टेड यूजिंग रिमोटली कंट्रोल्ड इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोजिव डिवाइस। और इसका थ्रेट इस बात का है कि एज सच देवर यूजिंग वायर्ड शॉर्ट सर्किट्स IEDs, बट नाउ दे हैव स्टार्टेड यूजिंग रिमोटली कंट्रोल्ड इम्प्रोवाइज एक्सप्लोजिव डिवाइस एंड दिस इज क्रिएटिंग चैलेंज फॉर अवर सिक्योरिटी एजेंसीज। एंड इसका एक और इम्पैक्ट यह है कि दिस ऑल्सो हाईलाइट्स दैट दीज नक्सलीज और लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिस्ट नाउ ऑल्सो हैव अ लिंक विद द इस्लामिक आउटफिट्स बिकॉज RCIEDs वर यूज बाई इस्लामिक आउटफिट्स अर्लियर। सो नाउ दिस इज अनदर चैलेंज एंड दिस हैज टू बी टैकल्ड। तो जब भी आप लोग मेन्स में नक्सलिज्म के बारे में लिखें तो एक ये पॉइंट भी उसमें और ऐड करिएगा, दे आर लिंक विद द इस्लामिक आउटफिट्स एंड दे आर अपग्रेडेशन ऑफ टेक्नोलॉजी। तो ये RCIED का यूज जो है वो एक तरह का नक्सल जो है उनके अपग्रेडेड टेक्नोलॉजी का एग्जाम्पल है। तो वो यहाँ पे आप लोग अपने आंसर्स में जरूर इंक्लूड करिएगा। इसके अलावा एज सच नथिंग वॉज इम्पॉर्टेंट इन दिस। अब हम लोग आ जाते हैं आगे, इस पर कोई और इम्पॉर्टेंट न्यूज नहीं थी पोलिटिकल न्यूज साउथ में। ठीक है, सो हेयर रावत बैट्स फॉर इंडिजनाइजेशन, ये इसका टाइटल था। तो यहाँ पे जो आर्मी चीफ हैं जनरल बिपिन रावत, ही हैज आस्क्ड फॉर इंडिजनाइजेशन ऑफ मोर इंडिजनाइजेशन ऑफ डिफेंस इक्विपमेंट बिल्डिंग। तो यहाँ पे एक जो ऑर्गेनाइजेशन मेंशनड है दैट इज इंपॉर्टेंट, इंडियन कोस्ट गार्ड। और इंडियन कोस्ट गार्ड की आप लोग मिनिस्ट्री जरूर ध्यान रखिएगा, इट इज अंडर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। तो चार हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आती हैं, चार फोर्सेस, आर्मी, एयर फोर्स, नेवी एंड इंडियन कोस्ट गार्ड। इट वर्क्स अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस एंड इट वॉज फाउंडेड इन 1978। इसके अलावा ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की यंगेस्ट फोर्स है, ये भी ध्यान रखिएगा। सो रिमेंबर दिस थिंग दैट इंडियन कोस्ट गार्ड फंक्शंस अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस एंड इट इज द यंगेस्ट ऑफ द फोर्सेज टू ज्वाइन द मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। इट वॉज फॉर्म्ड इन 1978। ठीक, और इसके अलावा इंडिजनाइजेशन तो इशू है ही है, मेक इन इंडिया, तो आप लोग इस चीज को इंक्लूड करिएगा, ध्यान रखिएगा। हम आगे बढ़ जाते हैं, यहाँ पे कोई इम्पोर्टेंट न्यूज नहीं है सच। यस, यहाँ पे एक जो न्यूज आई है इम्पोर्टेंट हम लोगों के लिए, वो है कैबिनेट नॉट फॉर क्रिएशन ऑफ पोस्ट ऑफ डिप्टी कैग। तो कैबिनेट ने कल एक अप्रूवल दिया है, दे हैव अप्रूव्ड फॉर द क्रिएशन ऑफ अ पोस्ट ऑफ डिप्टी कैग। कैग के बारे में हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया के बारे में। तो कौन सा आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन का जो डील करता है कैग से? आर्टिकल 148 प्रोवाइड्स फॉर द इंडिपेंडेंट ऑफिस ऑफ द कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया। एंड इसका काम क्या है? ही इज द हेड ऑफ द इंडियन ऑडिट एंड अकाउंट्स डिपार्टमेंट, गार्जियन ऑफ द पब्लिक पर्स एंड कंट्रोल्स द एंटायर फाइनेंशियल सिस्टम ऑफ द कंट्री एट बोथ लेवल, सेंटर एंड स्टेट। सो दिस ऑफिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड डॉक्टर बी आर अम्बेडकर हैज सेड दैट CAG shall be the most important office under the Constitution of India। तो आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि ultimately finance is the blood of administration।
जो भी कोई भी देश है या जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है वो चलता है वो फाइनेंस की वजह से चलता है, एंड इट इज कैग विच कंट्रोल्स द एंटायर फाइनेंस. सो जस्ट रिमेंबर दैट कैग इज द वेरी इंपॉर्टेंट ऑफिस अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. इसका अपॉइंटमेंट देख लेते हैं. कैग इज अपॉइंटेड बाई प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसका अपॉइंटमेंट कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है. टेन्यूअर कितना है? 6 ईयर्स और 65 ईयर्स ऑफ एज, विच एवर इज अर्लियर. ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा इसका टेन्यूअर है 6 ईयर्स का और 65 ईयर्स. इसका रिमूवल कैसे किया जा सकता है? कैग को अगर रिमूव करना हो तो ही कैन बी रिमूव फ्रॉम हिज ऑफिस बाय प्रेसिडेंट इन द सेम मैनर एंड ऑन द सेम ग्राउंड्स एज अ जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट के जज की तरह ही इनको रिमूव किया जा सकता है. एंड ये क्यों ऐसा रिमूवल प्रोसेस डिफिकल्ट सा क्यों रखा गया था? टू मेंटेन द इंडिपेंडेंस ऑफ कैग. सो दिस इज एन इंपॉर्टेंट पॉइंट रिगार्डिंग द इंडिपेंडेंस ऑफ कैग. हम लोग ने यहाँ पे देखा आर्टिकल 148, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफिस, उसका जो अपॉइंटमेंट है प्रेसिडेंट, इसका जो टेन्यूअर है 6 ईयर्स और 65 ईयर्स ऑफ एज, विच एवर इज अर्लियर. तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे कैग के बारे में. और न्यूज ये थी कि डिप्टी कैग का पोस्ट जो है वो क्रिएट कर दिया है कल कैबिनेट ने. दे हैव गिवन द अप्रूवल फॉर क्रिएशन ऑफ द पोस्ट ऑफ डिप्टी कैग. अब हम लोग आगे आ जाते हैं, एडिटोरियल पेज पे आ जाते हैं. तो जो सबसे पहला एडिटोरियल था, इट वाज ऑन द स्लो डाउन ऑफ द इंडियन इकोनॉमी. एंड ऐसा हम लोग क्यों कह रहे हैं कि इंडियन इकोनॉमी इज स्लोइंग डाउन? बिकॉज इंडस्ट्रियल ग्रोथ वाज जस्ट 0.1% इन फरवरी फ्रॉम द ईयर अर्लियर पीरियड, एंड इट इज द स्लोवेस्ट पेस इन 20 मंथ्स. तो सबसे जो पिछले 20 महीनों की अगर ग्रोथ की बात करें इंडस्ट्रियल ग्रोथ की, सो इट हैज बीन द स्लोवेस्ट इन फरवरी एंड इट वाज जस्ट 0.1%. ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा. एंड द बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर टू द स्लो डाउन वॉज द कैपिटल गुड्स सेक्टर, विच श्रैंक बाई क्लोज टू 9%. ठीक है, तो सबसे जो जिसके कारण सबसे ज्यादा स्लो डाउन आया है वो है कैपिटल गुड्स सेक्टर के कारण. एंड अनदर थिंग दैट दिस एडिटोरियल हैज हाइलाइटेड इज दैट वेरियस इंस्टीट्यूशंस सच एज द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एंड द इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड हैव बीन लोवरिंग देयर एक्सपेक्टेशंस फॉर इंडियाज ग्रोथ इन द कमिंग क्वार्टर. तो जितने भी मेजर इंस्टीट्यूशंस हैं इकोनॉमिक से रिलेटेड, दे ऑल आर सेइंग दैट द इंडियाज ग्रोथ विल बी स्लोड डाउन इन द कमिंग मंथ्स. ठीक है, इसके अलावा जो और भी इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं जैसे परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स या फिर ऑटोमोबाइल सेल्स, दे ऑल आर सिग्नलिंग टुवर्ड्स द वीकनिंग ग्रोथ. तो एडिटोरियल ने बोला है कि द सॉल्यूशन दैट वी आर सीइंग फ्रॉम द गवर्नमेंट साइड एज वेल एज द आरबीआई साइड इज दैट दे आर लोवरिंग द रेपो रेट और दे आर इंप्लीमेंटिंग द रेट कट्स. बट एडिटोरियल सेज दैट विदाउट स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स, जब तक आप लोग स्ट्रक्चरल रिफॉर्म नहीं करेंगे तब तक इकोनॉमी में जो ग्रोथ है या स्लो डाउन को आप उसको काउंटर नहीं कर सकते रेट कट्स के जरिए. दैट इज एन फॉर्म ऑफ टेम्परेरी मेजर बट नॉट अ परमानेंट सोल्यूशन. सो परमानेंटली इफ वी वॉन्ट टू मूव इंडिया इन टू एन अपर इकोनॉमिक ग्रोथ देन वी विल हैव टू गो फॉर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स. ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे इस एडिटोरियल के बारे में. अब यहाँ पे जो लीड आर्टिकल है इन इंडिया विथआउट द लेफ्ट, इसका टाइटल है एंड इट वॉज ऑन द पॉलिटिक्स ऑफ लेफ्ट पार्टीज एंड ऑथर्स आर बेसिकली सपोर्टर ऑफ लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी एंड दे आर सेइंग दैट द लेफ्ट पार्टीज आर द वॉइस ऑफ पेजेंट्स एंड वर्कर्स ऑफ दलित्स एंड आदिवासीज एंड दे आर एसेंशियल. जो उनका सेंट्रल आर्ग्यूमेंट है यहाँ पे कि द लेफ्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर इंडियन पॉलिटिक्स, लेकिन शायद ये बात इंडियन वोटर्स को उतनी ज़्यादा नहीं समझ आ रही है. सो वी कैन स्किप इट एंड दैट इज नॉट वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर अस कि लेफ्ट की आइडियोलॉजी बचती है या लेफ्टिस्ट पार्टियां बचती हैं कि नहीं बचती हैं. दैट इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस, सो वी आर स्किपिंग इट. अब हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे. फॉर्मर प्रेसिडेंट ओमर अल बशीर, ही हैज बीन रिमूव्ड एंड नाउ द मिलिट्री हैज टेकन ओवर एंड नाउ द प्रोटेस्टर्स इन सूडान आर कॉलिंग फॉर अ सिविलियन गवर्नमेंट. सो दे आर सेइंग दैट इंस्टेड ऑफ आर्मी रूल अ सिविलियन गवर्नमेंट शुड बी इंस्टॉल्ड इन सूडान. ठीक है, सूडान के बारे में देख लेते हैं कि इसकी लोकेशन क्या है. तो सूडान इज अ कंट्री इन नॉर्थ ईस्ट अफ्रीका. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा सूडान की लोकेशन कहाँ है? नॉर्थ ईस्ट अफ्रीका में एंड इट इज बॉर्डर्ड बाई इजिप्ट टू नॉर्थ, रेड सी टू द नॉर्थ ईस्ट, एरिट्रिया टू ईस्ट, इथोपिया टू साउथ ईस्ट, साउथ सूडान टू द साउथ, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक टू द साउथ वेस्ट, चाड टू द वेस्ट एंड लीबिया टू द नॉर्थ वेस्ट. ठीक है, तो यहाँ पे जो लोकेशन है वो ध्यान रखिएगा कि सूडान हैज अ बॉर्डर विद रेड सी, इतना जरूर ध्यान रखिएगा. सूडान इज द थर्ड लार्जेस्ट कंट्री इन अफ्रीका, ये भी ध्यान रखिएगा. एंड कैपिटल ऑफ सूडान इज खार्टूम, लोकेटेड एट द कॉन्फ्लुएंस ऑफ ब्लू एंड व्हाइट नाइल. ठीक है, तो ये सूडान के बारे में ध्यान रखेंगे हम लोग. एंड एज सच जो यहाँ पे रिजीम चेंज हुआ है दैट इज नॉट वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर अस, लेकिन उसकी लोकेशन जरूर ध्यान रखिएगा. सूडान की जो लोकेशन है इट कनेक्ट्स टू रेड सी, ये ध्यान रखेंगे हम लोग. अब हम लोग आगे आ जाते हैं यहाँ पे देखते हैं कि जो न्यूज़ है उघर मुस्लिम से रिलेटेड, हमने कल भी देखा था लेकिन देयर माइट बी समवन हु इज़ वॉचिंग दिस वीडियो फॉर द फर्स्ट टाइम.
on this channel. So we will talk about Uyghur Muslims. So news is that the China is using artificial intelligence to profile Uyghur Muslims. ठीक है, यहाँ पे Uyghur Muslims के बारे में देख लेते हैं कि है क्या. They are the Muslim ethnic minority based in China's Xinjiang province. ठीक है, तो essentially they are Muslim ethnic minority based in China's Xinjiang province. Xinjiang province is an autonomous region of China. ये जरूर ध्यान रखिएगा. Just like Tibet. Tibet is also autonomous region and Xinjiang province is also an autonomous region. यहाँ पे जो problem हो रही है वो है human right violation से related. So there are many human right activists as well as organizations which are saying that China is violating the human rights of Uyghur Muslims. And बहुत सारे detainees हैं which are held indefinitely in the concentration camps without charge. And are forced to shout communist party slogans and they are also being tortured. And China का कहना है कि they are doing it to combat religious extremism. So Uyghur Muslims के बारे में इतना जरूर ध्यान रखिएगा कि they are Muslim ethnic minorities of China's Xinjiang province. यहाँ पे एक जो दूसरी न्यूज़ है वर्ल्ड पेज पे वो है China is ready to wait for India's Belt and Road Initiative participation. So China has said that they are ready to wait for India's Belt and Road Initiative participation. And why India is not participating in Belt and Road Initiative? Because India has sovereignty concerns with regard to Belt and Road Initiative. Because Belt and Road Initiative, one of the major component of Belt and Road Initiative is China-Pakistan economic corridor, and it passes through Pakistan-occupied Kashmir. And India has issues related to that. इसके अलावा जो दूसरा point है जिसके कारण से India participate नहीं कर रहा है, India is saying that it is a form of debt trap. ये एक तरह का trap है जिसके कारण से China would provide loan and ultimately when the countries will not be able to repay it, then they will be obliged to follow the terms dictated by China. तो इस कारण से इंडिया जो है इसको पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है. थोड़ा सा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के बारे में देख लेते हैं हम लोग कि ये क्या है. बेल्ट एंड रोड, वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव इज चाइनाज मस्ट आउटेड न्यू फॉरेन एंड इकोनॉमिक पॉलिसी. इट इज अ डेवलपमेंट स्ट्रेटेजी टू कनेक्ट चाइना विद सेंट्रल एशिया, यूरोप एंड इंडो पैसिफिक लिटरल कंट्रीज. ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा आप लोग बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के बारे में. अब हम लोग आ जाते हैं बिजनेस पेज के ऊपर. तो यहाँ पर एक न्यूज़ है, होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन स्पाइक्स टू 3.18%. तो जो होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन है वो बढ़ गई है. इट इज़ थ्री मंथ हाई ऑफ 3.818% इन मार्च. ठीक है, एंड बिकॉज ऑफ कॉस्टलियर फूड एंड फ्यूल. तो यहाँ पे हम लोग होलसेल प्राइस इंडेक्स के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि ये क्या है. होलसेल प्राइस इंडेक्स इज बेस्ड ऑन द प्राइस प्रिवेलिंग इन द होलसेल मार्केट्स और द प्राइस एट विच बल्क ट्रांजेक्शंस आर मेड. इसके तीन मेजर कॉम्पोनेंट्स होते हैं, मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स विच हैव अ वेटेज ऑफ 64.2%, सेकेंड वन इज प्राइमरी आर्टिकल्स विच हैज अ वेटेज ऑफ 22.6%, थर्ड वन इज फ्यूल एंड पावर विच हैज अ वेटेज ऑफ 13.1%. एंड जो बेस ईयर है उस होलसेल प्राइस इंडेक्स का, डेट इज 2011 to 12. इसको रिलीज कौन करता है? इट इज रिलीज बाय द ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर, डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रियल पॉलिसी एंड प्रमोशन, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री. ये जरूर ध्यान रखेगा आप लोग कि होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है वो कौन सी ऑफिस रिलीज करता है? ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर. मिनिस्ट्री कौन सी है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री. एंड इसके जो तीन कॉम्पोनेंट हैं वो है मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट्स हैविंग अ वेटेज ऑफ 64.2%, प्राइमरी आर्टिकल्स हैविंग अ वेटेज ऑफ 22.6% एंड फ्यूल एंड पावर हैविंग अ वेटेज ऑफ 13.1%. तो ये हो गया होलसेल प्राइस इंडेक्स के बारे में. इसके अलावा बिजनेस पेज पे और कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं थी. स्पोर्ट्स सेक्शन में अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं इंडिया की क्रिकेटिंग हिस्ट्री के बारे में जानने के लिए कि वर्ल्ड कप में इंडिया ने कैसा परफॉर्म किया है, तो आप इसको खुद से पढ़ सकते हैं, इसको थोड़ा देख लीजिएगा. अब हम लोग आगे आ जाते हैं, लास्ट पेज पे आ जाइए. तो यहाँ पे जो एक न्यूज़ है वो है, इसराइल हैज़ डेवलप्ड फर्स्ट 3D प्रिंटेड हार्ट हैविंग ह्यूमन टिश्यूज एंड वेसल्स. ठीक है, तो जो इसराइल के साइंटिस्ट हैं दे हैव डेवलप्ड अ फर्स्ट 3D प्रिंटेड हार्ट. एंड अभी इसका ज़्यादा यूज़ नहीं है, इट माइट टेक 10 years टू बी एग्जैक्टली फंक्शनल इन ह्यूमन. सो बट इट इज़ अ बिग ब्रेक थ्रू. And researchers now say that the printed hearts they will have to teach them to behave like the real ones, and then they are planning it to transplant in the animals. And after 10 years or 12 years down the line, we might see the human heart transplantation taking place in this manner. लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा यहाँ पे कि Israel is the first country to have 3D printed heart. ठीक है, और यहाँ पे गेम ऑफ थ्रोन्स का पहला सीजन एपिसोड आ गया है. सो दोज हु आर फैंस ऑफ गेम ऑफ थ्रोन्स कैन वॉच इट. एंड
यहाँ पे एक और न्यूज़ है कि WHO से रिलेटेड, ग्लोबल मीजल्स केसेस अप बाय 300%। सो अ रिसेंट रिपोर्ट बाय वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हैज सेड दैट मीजल्स केसेस रोज 300% वर्ल्ड वाइड थ्रू द फर्स्ट 3 months ऑफ 2019 कंपेयर टू द सेम पीरियड लास्ट ईयर। मीजल्स के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि मीजल्स क्या है। मीजल्स इज अ हाईली कंटेजियस वायरल डिसीज। तो सर एक पॉइंट ध्यान रखिएगा, मीजल्स इज अ वायरल डिसीज and it is the most it remains an important cause of death among young children globally despite the availability of a safe and effective vaccine. It is an important cause of death among young children, and under the global vaccine action plan measles and rubella are targeted for elimination in 5 WHO regions by 2020. theek hai, to iska jo elimination hai wo WHO ne target rakha hai by 2020 in the 5 WHO regions। एंड इंडिया का जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है उसमें भी मीजल्स रूबेला वैक्सीन जो है वो इंक्लूडेड है, तो ये ध्यान रखेंगे हम लोग। तो ये था आज का न्यूज़ डिस्कशन। आई होप यू लाइक दिस डिस्कशन। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे। प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब द एग्जाम्स मेड सिंपल। थैंक यू वंस अगेन।